Our curriculum in each and every university across the country is made to make everybody teacher and researcher. We are not addressing the need of all those who are leaving educations after graduations or after post-graduations or after higher secondary. So the idea of this College on Wheels program was to connect the education with the societal challenges, with the national challenges, from job seeker to job provider, and what are the avenues do you see in that? एक पोस्ट हमने आपका देखा जरूर किसी मेंटर का जिसने ये कहा कि भाई रिक्रिएशन इज आल्सो रिक्वायर्ड फॉर होलिस्टिक डेवलपमेंट ऑफ यंग माइंड एंड दैट्स ट्रू बट हु विल डिसाइड व्हाट इज रिक्रिएशन रिक्रिएशन कुड बी वन थिंग फॉर ए ग्रुप कुड नॉट बी द सेम फॉर द अनदर ग्रुप So the point is that my request is that this is one time opportunity for me. I consider myself fortunate that I have been given the opportunity to visit such places which are of national importance and I cannot visit on my own even if I try as a vice chancellor. So 700-800 ki puri team आप मेरे समझ से आप फॉर्चुनेट हैं गॉड गिफ्टेड हैं कि यू हैव गॉट द अपॉर्चुनिटी टू विजिट दीज प्लेसेस ऑफ कोर्स आपको अगर पर्सनल विजिट कभी गोवा की करनी है तो वो आपकी कभी इंस्टीट्यूशन भी करा सकता है फैमिली भी करा सकती है ऑन योर ओन पूरा जीवन आपका पड़ा हुआ है लेकिन लुक 65 ईयर्स आई एम ओल्ड आई कुडंट गेट द अपॉर्चुनिटी टू विजिट सच इंस्टीट्यूशंस सो इट्स ए लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी फॉर मी I visited Goa, but I couldn't visit such places. For the first time, I have seen such places. So I thanks the officials of the Shipyard Limited for providing us opportunity for warm reception. And sir, just I would like to brief you, 8 academic institutions are participating, and my friend, Dean Academic Affairs, have joined this program yesterday and to support me. That you are alone, so I am here to support you, so that you don't feel alone. And the University of Jammu and the University of Srinagar, these two universities, they are affiliated colleges. Then Cluster University of Srinagar, then Baba Ghulam Shah University, Sri Mata Vaishno Devi University, Cluster University of Jammu, and I said that University of Jammu and another institution outside the JNK. So 7 institutions from JNK. I think they are making the history in the independence India that 7 academic institutions of JNK have joined their hands together to demonstrate that we are united. Thank you. Yeah. Amit. Our corporate building, just 2-3 minutes walk. We'll have the group photographs. We'll back to the buses. Okay? We'll follow. Yes, sir. Outfitting on the birds. As you can see, we have a few birds. One ship is birds on your left side. Okay, that's one of the academic affairs, University of Kashmir. हम यहाँ आए हैं अपने बच्चों के लेके. This is actually the program of the Higher Education Council, Union Territory of J&K, and it is directly supervised by the Honorable Governor of our Union Territory, and the main architect of this program is, you know, Professor Dinesh Singh, who is the Vice Chairman of this program, and I will give a very brief about it. It is all the, you know, the universities and all the colleges of our Union Territory of J&K are participating in this.
और इसके साथ साथ जम्मू दिल्ली यूनिवर्सिटी के भी कुछ बच्चे इनके साथ यहाँ आए हुए हैं। ये प्रोग्राम 15 दिन का प्रोग्राम है। ये हमने जम्मू कटरा स्टेशन से ऑनरेबल गवर्नर ने इसको फ्लैग अप किया है एंड आज यहाँ हमें गोवा में यहाँ से एंड वी विल रिटर्न बैक बट वाया बेंगलोर हम रिटर्न बैक करेंगे। इसका बेसिक पर्पज़ है, सिर्फ एक बेसिक पर्पज़ है टू कनेक्ट आवर यूथ विद आवर यू नो दी सोशो कल्चरल रियलिटीज़ एंड दे विल सी हाउ द नेशन इज़ प्रोग्रेसिंग एंड हाउ दे शुड बी प्राउड ऑफ देयर नेशन। दैट इज़ वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स ऑफ दिस प्रोग्राम। और आज अभी हम पिछले तकरीबन 7-8 दिन से ये प्रोग्राम चल रहा है, अभी तक सब बच्चे बिल्कुल मुतमईन हैं, उन्होंने बहुत जगह विजिट किया है। मतलब मैं आपको बताऊं, ये जो हमारे पास वी आर प्राउड ऑफ दैट यू नो एयरक्राफ्ट कैरियर, हमारे बच्चों ने वहाँ विजिट किया है। लेट मी इफ़ आई शेयर, हमारे मेंटर्स और बच्चों की रिएक्शन क्या थी, उन्होंने कहा दिस वॉज आवर लाइफ टाइम एक्सपीरियंस एंड आई एम श्योर हमारे बच्चे इसे बहुत फ़ायदा उठाएंगे एंड देन एट द एंड ऑफ द डे इसका सारा बेनिफिट हमारे नेशन को हो जाएगा। बट आई हियर गिव यू नो क्रेडिट सर्टनली टू माई ऑनरेबल गवर्नर, टू द वाइस चेयरमैन प्रोफेसर दिनेश सिंह एंड एट द सेम टाइम माई वाइस चांसलर से, बट स्पेशल क्रेडिट गोज टू द ऑनरेबल वाइस चांसलर ऑफ जम्मू यूनिवर्सिटी। यू कैन सी द ऑनरेबल वाइस चांसलर हिमसेल्फ प्रेजेंट हेयर मूविंग अलोंग विद दिस यू नो दिस टूर and it shows the commitment and dedication of our the honorable vice chancellor and the entire team in ensuring that this program goes on smoothly and in the best interest of our students. apne honorable lieutenant governor shri manoj sinha ji ko shukriya ada karna chahunga, apne jitne hamare academic institutions isme participate kar rahe hain, 7 university of srinagar, cluster university of srinagar, इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, बाबा गुलाम शाह यूनिवर्सिटी, श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी, क्लस्टर यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू और यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू, सभी की तरफ से सारे मेंटोर्स, टीचर्स, स्टूडेंट्स, उनकी तरफ से कि उन्होंने उनका जो दृष्टि था, जो विजन था शिक्षा को लेकर के, और जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी ने सोचा है लड़की पढ़ाओ लड़की बचाओ, मुझे लगता है उस अपने प्रधानमंत्री जी के उस विजन का और अपने ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के विजन को कि इसको ट्रांसलेट ज़मीन पर कैसे करते हैं, इसको लेकर के हमारे जितने एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हैं दे हैव ज्वाइंड देयर हैंड्स टुगेदर टू ट्रांसलेट द एजुकेशन एंड टू रीडिफाइन द एजुकेशन, टू डिजॉल्व द बाउंड्रीज ऑफ द सब्जेक्ट्स। एंड मुझे लगता है कि गांधी जी ने कहा था कि एक लड़की अगर शिक्षित होती है तो दो दो परिवार शिक्षित होते हैं, और वही हम अपनाए हैं। एक लड़की, इसलिए इसमें केवल हमने लड़कियों का चयन किया है, यह चयन प्रोजेक्ट में है, एक प्रोजेक्ट में 6 से 8 लड़कियां हैं, इस तरह से 102 प्रोजेक्ट्स हैं, मोर देन 100 मेंटोर्स हैं, सपोर्टिंग स्टाफ हैं, कुल 800 लोग और पूरी की पूरी ट्रेन है जो कहला रही है काले जान व्हील्स। तो सोसाइटल चैलेंजेस क्या हैं, नेशनल चैलेंजेस क्या हैं, हमारे कल्चर को, एग्रीकल्चर को, ट्रेड को, कॉमर्स को, सब पर हमारे बच्चे प्रोजेक्ट कर रहे हैं। कल वो बंगलोर जा रहे हैं, तो एस्ट्रोनॉमी से लेकर के, और एक प्रोजेक्ट है इस भारत बियॉन्ड अर्थ, स्पेस टूरिज्म को लेकर के। तो इस तरह से हमारे बच्चे जो राष्ट्रीय मुद्दे हैं उनको भी समझ रहे हैं, जो नेशनल चैलेंजेज हैं उनको भी समझ रहे हैं, इस यात्रा का यही उद्देश्य है। एक्चुअली वी आर क्वाइट प्रिविलेज टू होस्ट सच अ लार्ज नंबर ऑफ गैदरिंग ऑफ स्टूडेंट्स एंड आई एम श्योर यू हैव ऑलरेडी हैड अ वेरी इवेंटफुल जर्नी इन द लास्ट फ्यू डेज and have already seen a lot of stuff related to defense. So I think you've already visited a few ships of the Indian Navy, am I correct? Yeah. Oh, that's good. So Navy is operating those ships and Goa Shipyard is the one who's making these ships. Okay. So we are basically a defense public sector undertaking. Our aim is to manufacture the ships for the Indian Navy.
Okay, and we have been in this business for about good 70 years now. Now, what do we do? We do the, when you look at a ship construction, it involves a design, which itself is about 12-month process. So we have a very good design team, which is situated in that building, which you would have entered on the right-hand side. It's a six-floor building. So we have a very comprehensive design now. So there's a design process. And thereafter, when the design is matured, सो गुड आफ्टरनून टू ऑल. मेरा नाम हर्षलीन कौर है और मैं जम्मू कश्मीर से हूँ. तो बात करें इस ट्रिप की, तो ये एक ट्रिप है जो ऑर्गेनाइज़ किया गया है सिर्फ लड़कियों के लिए, वुमेन एम्पावरमेंट को आगे बढ़ाने के लिए. इस ट्रिप का नाम था कॉलेज ऑन व्हील्स. सो ये ट्रिप शुरू हुआ था जम्मू से 750 लड़कियों के साथ, वो लड़कियाँ जो अलग अलग प्रोजेक्ट में काम कर रही हैं अलग अलग मेंटर्स के साथ. तो इस ट्रिप में हम लोग भी आए थे. हम जम्मू यूनिवर्सिटी से हैं. वैसे कश्मीर यूनिवर्सिटी, बी एन कॉलेज, इस पूरे जम्मू कश्मीर से अलग अलग कॉलेज की अलग अलग लड़कियाँ आई थी. तो ये ट्रिप शुरू हुआ था जम्मू से, और जम्मू से हम कटरा गए थे. और कटरा में हमारे ऑनरेबल एलजी सर ने फ्लैग ऑफ किया था इस ट्रिप का. तो जैसे हमने बताया कि ये एक रिसर्च बेस्ड ट्रिप है. इसमें हमारे ट्रिप में अलग अलग प्लेसेस इन्वॉल्व हैं जहाँ हम जाएंगे, उन लोगों को, लोगों का कल्चर, लोगों की बातें, लोगों को सीखेंगे. मेनली इस ट्रिप का यही मोटिव था कि हम औरतों को आगे बढ़ाएँ. हम जम्मू कश्मीर की लड़कियों को ये बताएं कि बाहर सब कैसा है, हम कैसे उनको आगे बढ़ाएं, उनको एक्सपोजर दें ताकि उनको भी सब चीज़ों के बारे में पता चले. हमारे इस ट्रिप का पहला डेस्टिनेशन जो था वो था दिल्ली. तो दिल्ली में हमारा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा. वहाँ पे हमने वो चीज़ें देखी जो शायद अगर हम कॉलेज ऑन व्हील्स इस टैग के साथ नहीं जाते तो वो चीज़ें हम नहीं देख पाते. हमने राष्ट्रपति भवन देखा अंदर से बाहर से, हमने पार्लियामेंट देखा, नया पार्लियामेंट, पुराना पार्लियामेंट, और अंदर से हम राज्यसभा गए, हम लोकसभा गए, हम सेंट्रल हॉल ऑफ डिस्कशन गए, हम न्यू पार्लियामेंट के अंदर जाके हमने उनका म्यूज़ियम, वो सब चीज़ें देखी जो शायद अगर हम ऐसे एज अ फ्रेंड ट्रिप या फैमिली ट्रिप में जाते जो चीज़ें हम नहीं देख पाते. तो वो एक्सपीरियंस हमारे लिए बहुत ज़्यादा लर्निंग थी हमारे लिए. हमने वहाँ पर बहुत कुछ सीखा. और उसके बाद हम बॉम्बे, अहमदाबाद और गोवा भी आए, जो आपको अर्षिता बताएँगे. नमस्ते, मेरा नाम अर्षिता गुप्ता है और मैं जम्मू एंड कश्मीर से ही हूँ. तो मैं भी इधर ट्रिप में ही आई हूँ कॉलेज ऑन व्हील्स में, जो एक मतलब इन्होंने बताया हर्षलीन ने. तो दिल्ली के बाद हम लोग गए अहमदाबाद के लिए, हम निकले जहाँ पे हमारा 2 दिन का स्टे था. अहमदाबाद में हमने कनकारिया लेक देखी और वहाँ का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था. और उसके नेक्स्ट डे भी हमने काफ़ी जगहें विजिट की, साबरमती आश्रम, ताकि हमें गांधी जी की आइडियोलॉजीज़ के बारे में पता चले. वो एक बहुत पीसफुल जगह थी और बहुत कंपोज्ड मैनर से उसको किया गया था, तो वो हमें बहुत अच्छा लगा वहाँ जाके. फिर उसके बाद फिर वहाँ से हम निकल के अब हम उसके बाद गए मुंबई में. मुंबई में भी हमारा 2 दिन का स्टे था. हमें इंडियन नेवी के बारे में पता चला, तो आई थिंक सो कि वो एक बहुत अच्छा हमारे लिए था, क्योंकि मेरे को लगता है इंडियन नेवी के बारे में इतना कुछ लोगों को पता नहीं है. और उस और वहाँ पे जाके हमें भी, हम लड़कियों को भी लगा कि हमें भी इंडियन नेवी में जाना चाहिए. और हमने वहाँ, क्योंकि हमने वहाँ पे बहुत सारी वुमेन भी देखी और उनको देख के हमें भी मोटिवेशन आई कि वी शुड ऑल्सो जॉइन दिस, कि ये हमारे लिए भी सही है कि हम जाएँ वहाँ पर. और वहाँ का इन्वायरमेंट बहुत अच्छा था. उसके बाद हम लोग गोवा में गए. कल हम गोवा में आए हैं सुबह. उसके बाद गोवा में भी हम सेम इंडियन नेवी पे उधर ही गए. वहाँ पे उन्होंने हमें लंच प्रोवाइड किया और हमने लेक भी किया. हम लेक उनकी उधर सी में भी गए थे. वो एक बहुत अच्छा आई थिंक सूदिंग एक्सपीरियंस था. जो उनका लंच उधर, जो उन्होंने हमें लंच करवाया था, वो वहाँ पे पार्टीज़ वगैरह होती हैं, तो वहाँ का जो एनवायरनमेंट था वो बहुत सूदिंग टाइप का था. मतलब जो उसके लगा लो कि वहाँ पे म्यूज़िक ही इतना अच्छा था कि हम लोग मतलब इतने खुश हो गए, हमें इतना अच्छा लग रहा था. और मतलब हम लोग इतना मज़े में थे ना. उसके बाद फिर आज हमारा दूसरा दिन है गोवा में. आज हमने शाम को निकल जाना है और आज हम यहाँ पे एयर स्टेशन में आए हैं. तो उसके बाद अब हमने कल जाना है बेंगलोर. बेंगलोर के बाद बेंगलोर में हमारा 2 दिन का स्टे है. उसके बाद हमने जाना है वर्धा, देन वी आर बैक टू जम्मू. और आई थिंक सो ये ट्रिप एक बहुत मतलब अभी तक की तो मुझे लग रहा है कि ये मेरा बहुत अच्छा डिसीजन था कि मैं यहाँ पे आई हूँ, क्योंकि मुझे बहुत कुछ पता चला है यहाँ पे आके. ये मेरी लाइफ का सबसे बेस्ट डिसीजन था कि मैं इस ट्रिप में आई हूँ. बाकी देखते हैं. अभी हम लोग बहुत एक्साइटेड है बेंगलोर जाने के लिए भी, वर्धा जाने के लिए भी. अभी तक तो सही रहा है सब. और मैं बहुत थैंकफुल हूँ कि जम्मू की एडमिनिस्ट्रेशन, हमारी यूनिवर्सिटी को एंड हमारे एलजी सर को, हमारे उधर की गवर्नमेंट को, कि उन्होंने लड़कियों के लिए ये सब चीज़ें की है. ये एक ट्रिप ऑर्गेनाइज़ की है विद फ्री ऑफ कॉस्ट. मतलब बहुत अच्छी चीज़ है ये. और ये मुझे लगता है फ्यूचर में भी होना चाहिए. और आई एम श्योर अगर फ्यूचर में होगा तो मैं डेफिनेटली वापस आऊँगी. सो वी आर वेरी थैंकफुल टू आर गवर्नमेंट.
मेरा नाम डॉक्टर सुनील भारद्वाज है, फैकल्टी ऑफ बिजनेस स्टडीज़ इन यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू। कॉलेज ऑन व्हील्स दो हफ्ते के लिए एक यात्रा निकाली गई है जेके ज्ञान उदय एक्सप्रेस के नाम से। इसमें लगभग 780 लोग ट्रैवल कर रहे हैं। पर्टिकुलरली 7 यूनिवर्सिटीज़ हैं जम्मू कश्मीर की और लगभग 2 दर्जन से ज़्यादा कॉलेजेस के बच्चे हैं, बच्चियाँ हमारे साथ हैं। और मेन फोकस जो इस यात्रा का है, इस जर्नी का है, वो ये है कि बच्चों को आउटर वर्ल्ड के साथ एक्सपोज करना और यूनिवर्सिटीज़ की जो एक बाउंड्रीज है उसको एक्सटेंड करना नेशनल लेवल पे, कि जो एजुकेशन है वो सिर्फ यूनिवर्सिटी तक नहीं रहती, बट कि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो यात्रा के दौरान बहुत कुछ सीख के जाते हैं। जैसे कि बच्चे अलग अलग फील्ड से हैं, ट्रांस डिसिप्लिनरी हैं, बिजनेस स्टडीज़ के हैं, कॉमर्स के हैं, सोशल साइंसेस से हैं। कैसे एक स्किल बेस्ड लर्निंग, एक रिफ्लेक्टिव लर्निंग, एक प्रैक्टिकल अप्रोच, एक कोलैबोरेटिव अप्रोच के साथ बच्चे सीख रहे हैं ड्यूरिंग द जर्नी। अभी तक हम दिल्ली से हमने स्टार्ट किया था, राष्ट्रपति भवन, न्यू पार्लियामेंट, देन नेवल डॉकयार्ड इन बॉम्बे, वी केम टू अहमदाबाद एंड नाउ टुडे वी आर इन गोवा। बच्चों ने बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, बहुत अच्छा सब कुछ सीखा है, मेंटर्स बहुत अच्छे हैं, पर्टिकुलरली गाइड कर रहे हैं बच्चों को, बच्चे अलग अलग लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं, जो प्रोजेक्ट्स ये बना रहे हैं उस पर काम कर रहे हैं। और ये एक उदाहरण है कि कैसे यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस की बाउंड्रीज़ के बाहर जाके भी बच्चे बहुत कुछ सीखते हैं, आपस में मिलजुल के बहुत कुछ सीख रहे हैं और लोगों से इंटरेक्ट करके बहुत कुछ सीख रहे हैं। यही मेन पर्पस था, कैसे जम्मू कश्मीर की जो बेटियां हैं कैसे उन्हें सशक्त बनाया जाए, कैसे उनको दुनिया को एक्सपोज किया जाए, कैसे माइंडसेट परिवर्तन किया जाए। ये इंस्पिरेशन हमने गांधी जी की जो रेल यात्राएं हैं उनसे ली थी कि अगर भारत को पहचानना है तो आप रेल यात्रा करें। उन्होंने भी रेल यात्राओं से बहुत कुछ सीखा था। वही हमारा मूलभूत इस जर्नी का लक्ष्य है, विषय है, अपनी बच्चियों को एम्पावर करने के लिए, जम्मू कश्मीर को एम्पावर करने के लिए, जम्मू कश्मीर की आवाम को एम्पावर करने के लिए। क्योंकि एक बच्ची को एजुकेट करना, एम्पावर करना मतलब है एक फैमिली का चिराग नहीं, दो फैमिली के चिराग को रोशन करना। थैंक यू वेरी मच। मोदी सरकार के बारे में आप क्या कहना चाहोगे? देखिए, जैसे जम्मू कश्मीर में अभी ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं, ही इज़ वेरी पॉजिटिव, और पर्टिकुलरली जो हमारे वाइस चांसलर प्रोफेसर उमेश रॉय हैं, इन सब ने ये आइडिया कंसीव किया कि हम क्यों ना एक कुछ ऐसा करें जो आउट ऑफ बाउंड्रीज हो, आउट ऑफ ट्रेडिशनल नॉलेज सिस्टम हो। तो उसमें काफ़ी सपोर्ट हमें जम्मू कश्मीर जो एडमिनिस्ट्रेशन की मिली है, सेंट्रल गवर्नमेंट की मिली है। जैसे कि हमने पार्लियामेंट विज़िट किया था तो उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट की काफ़ी सपोर्ट के साथ ये सारा काम हो रहा है, ये यात्रा उनकी सपोर्ट के साथ ही हो रही है। और मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में जिस तरीके से मोदी गवर्नमेंट की या हमारी जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उनका फोकस है इंफ्रास्ट्रक्चर पे, वीमेन एम्पावरमेंट पे, या मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर पे, या एजुकेशन, जैसे रिसेंटली न्यू एजुकेशन पॉलिसी हैज़ कम अप, तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट इज़ परफॉर्मिंग एप्रोप्रिएट things at appropriate time. That's all, I think. That's all. Thank you very much. Sir, your good name, sir? I am Dr. Sunil Bhardwaj, Faculty of Business Studies from Jammu University. Bhardwaj from School of Biotechnology, Jammu University. Actually, I am the mentor of these two students along with the four, which we are together, six. Actually, we started this trip to learn different cultures of Dr. Rakesh Panjalia. So I am working as assistant professor in the Department of Zoology, University of Jammu. So this College on Wheels program is one of the unique initiative, so which has taken up by the government of Jammu and Kashmir. So where the girls students from whole of the JNK,
so belonging to the different colleges and the top universities of the J&K. So they are on board on a single train. So for a unique educational trip tour throughout the India. So we started it on 19th of November from Katra Vaishno Devi Station. So where the LG on His Majesty, you will beep it up out. Okay. The LG of. Okay. So, LG of Jammu and Kashmir, see, flagged off this train for educational trip. So, here the unique aspect of this college on wheels is that there are the groups of the students who are making the projects, and they are executing the projects both on the train journey and on the places so which are to be visited during this journey. So they have different transdisciplinary projects, and they are doing research. They are just analyzing the different aspects of Indian states, culture and traditions, some scientific projects, like I am also mentoring a project, so that is on the awareness of PCOD disease and breast cancer among the female passengers and among the females of the locations which we are visiting throughout the whole of this journey. And that is a very, you know, unique data collection. So likewise, whole of the groups, they are carrying out the research, so which is a very unique and new concept. So I think it's the first time in India that this type of initiative is being taken up. And so I congratulate the government of J&K state, and as well as the host institution, that is the University of Jammu, especially the Honorable Vice Chancellor of Jammu University of Jammu, Professor Umesh Rai, so for taking up such a great initiative, a very unique and great learning for the students of J&K state. So I am very happy for it. Thank you so much. कॉलेज ऑन व्हील्स प्रोजेक्ट पे थोड़ा काम करा एंड उसके बाद हमें टूर पे आने का बहुत बड़ा मौका मिला. इस टूर में आने के बाद हमने बहुत कुछ सीखा भी और बहुत कुछ हमने एक्सप्लोर भी करा. नॉलेज बहुत मिली, खुद को भी जाना और बाकियों को भी जाना. और हम सबसे पहले हमने स्टार्ट तो जम्मू से करा. जम्मू से हम दिल्ली आए, मुंबई आए, गोवा आए. यहाँ हमने वो जगहें देखी जहाँ शायद हम अपनी फैमिलीज़ के साथ तो बिल्कुल ही नहीं जा सकते. हमें अलाउड नहीं है जनरली वहाँ जाना. बहुत कुछ हमने एक्सप्लोर करा, शायद हम ये सब जान ही नहीं पाते कभी. और मोर ओवर ये हम इनिशिएटिव नरेंद्र मोदी सर की तरफ से लिया गया, जिसकी वजह से हमें बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिली. हमारा खाना पीना रहना सब बहुत अच्छा जा रहा है. मोर ओवर हम अपने प्रोजेक्ट पे बहुत काम कर रहे हैं, तो आई होप ये सब बहुत आगे भी सक्सेसफुल ही रहेगा और आगे भी ऐसा होता रहेगा, क्योंकि बच्चों को बहुत हेल्प मिलती है. बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी, आई एम एन असिस्टेंट प्रोफेसर देयर. सो वी आर हियर एज आर कॉलेज ऑन टूर. कॉलेज ऑन व्हील्स इज़ अ ग्रेट इनिशिएटिव. ये सब लड़कियों के लिए एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है कॉलेज ऑन व्हील्स, जो कि हमारी गवर्नमेंट ने हमको प्रोवाइड किया है. अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से, जम्मू की ऐसी ऐसी डिस्ट्रिक्ट जहाँ से लड़कियाँ बाहर भी जाना उनके लिए मुश्किल होता है, बट यहाँ तक पहुँची हैं एंड दे आर सीइंग सो मैनी थिंग्स ओवर हेयर. दे आर एक्सपीरियंसिंग ऑल द नेवल बेसिस ओवर हेयर एंड दे हैव लर्नड अ लॉट. सो इन ऑल हमारी जर्नी बहुत ही अच्छी रही है. हमारा जो प्रोजेक्ट है दैट इज़ ओल्ड थाट्स ऑन न्यू सब्जेक्ट, हमारा प्रोजेक्ट का नाम है. तो इस जर्नी में हम ये सीख रहे हैं कि हमारे जो ओल्ड थाट्स हैं वो किस तरीके से आज के ज़माने में डेवलप हो चुके हैं और न्यू थाट्स में कन्वर्ट हो चुके हैं. सो इट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव फॉर दीज गर्ल्स एज दे आर लर्निंग अ लॉट. हमने नेवल बेसिस, हम मुंबई भी गए, आज हम गोवा में हैं. हमने यहाँ पे हंसा जो नेवल बेस है वो हमने देखा. दे आर लर्निंग, दे आर एक्सपीरियंसिंग अ लॉट ऑफ थिंग्स एंड आई एम श्योर दैट दे विल इन फ्यूचर दे विल
they will be having a very bright future. Thank you. From Baba Ghulam Shah Bacha University. So, आज हमें जो हमारा ये टूर था कॉलेज ऑन व्हील्स, इसके ज़रिए से हमने बहुत सी जगहें देखी है जो हमने न्यूज़ में पहले सुना था कि जैसे नेवल बेसिस है या बाकी हिस्टोरिकल जो प्लेसेस है हमने सुना था, सिर्फ टीवीज़ में हम देख रहे थे इनके बारे में, मगर हम गए नहीं थे। इस टूर के ज़रिए से हमें वो जगहें देखने को, मतलब हमारे लिए एक ग्रैंड अपॉर्चुनिटी थी, गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी हमारे लिए। हमने ये जगहें देखी है, डिफरेंट लोगों से हमारा इंटरेक्शन हुआ, हमारा जो जर्नी है वो ट्रेन में है, वहाँ से हम डिफरेंट लोगों से मिलते हैं। हमारा जो मतलब यहाँ तक का सफ़र है, बहुत सी जगह हमने देखी है। पहले मतलब शुरू हमारा सफ़र वहाँ कटरा से हुआ था, अभी हम यहाँ अभी आज गोवा में हैं। कॉलेज ऑन व्हील्स जो टूर था हमारे लिए बहुत ही अच्छा सफ़र रहा है, यादगार सफ़र रहा है। गुजरात के अंदर गए, वहाँ हमने गांधी जी का आश्रम में गए, उसमें टॉप यार्ड में गए, जो कि हम सबके लिए एक सपने जैसा था। मतलब हम लोगों को जो इतने सालों के नौकरी करते हुए, हमारे लिए भी एक सपने जैसा था, बच्चों का तो आप सोच ही सकते हैं। तो ये बच्चे हमारे साथ भी बहुत इंजॉय कर रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पर जो फैसिलिटीज़ टूर के दौरान, जो खाना पीना और जो एकोमोडेशन वगैरह, वो भी बड़ी ही शानदार है। और मैं कहूँगा कि जब ये जर्नी का जो एक मकसद ये था कि डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट आपस में इंटरेक्ट करें, मैं जब अपने स्टूडेंट्स को देखता हूँ कि इनकी दोस्ती बहुत दूसरे यूनिवर्सिटी कॉलेजेस के स्टूडेंट्स के साथ हो गई है, और ये उनसे अपने अच्छे अच्छे आइडियाज़ शेयर करते हैं और एक दूसरे से लर्न करते हैं। किसी भी जर्नी में जो अगर आप किसी के साथ जर्नी करते हैं, सफ़र करते हैं, उसका एक ज़बरदस्त जो एक लेसन होता है वो होता है टू लर्न हाउ टू हैंडल जो कहते हैं डिस्टर्बिंग सिचुएशन को किस तरह हैंडल किया जाए। तो मैंने देखा है कि हमारे ऑर्गेनाइजर्स ने भी और हमारे बच्चों ने भी बड़े पेशेंस के साथ इन सारी चीज़ों को हैंडल करते हैं। और जब ये अपने बड़ों को, अपने मेंटोर्स को, अपने ऑर्गेनाइजिंग कमेटी को ये देखते हैं कि वो कितनी कामनेस से बड़ी ही डिस्टर्बिंग, बड़ी ही मतलब मुश्किल सिचुएशंस को हैंडल करते हैं, तो इनको भी एक ट्रेनिंग मिलती है कि हाउ टू हैंडल डिफ़िकल्ट सिचुएशंस विद कामनेस, विद कूलनेस, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। मेरा नाम डॉक्टर ज़हीर है, मैं बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी को यहाँ रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। हमारे साथ 44 स्टूडेंट्स और मेंटर्स यहाँ पर इस कॉलेज ऑन व्हील्स के टूर में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। हमारा ये जर्नी 19th को शुरू हुआ था और स्टिल ये 2nd December तक चलेगा। इस जर्नी के बहुत सारे एम्स हैं। इसमें एक ही एम है कि जो डिफरेंट कॉलेजेस या डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स हैं वो आपस में इंटरेक्ट करें, उनको आपस में इंटरेक्शन करने का एक प्लेटफॉर्म मिले, जो कि बड़ी ही अच्छे तरीके से मैं देख रहा हूं कि हो भी रहा है। जिस तरह से ऑर्गेनाइजिंग टीम ने बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट किया है अलग अलग बोगीज़ में, एक ही इंस्टीट्यूट के बच्चे 2-3 बोगीज़ में हैं, वो एक बहुत अच्छा आइडिया है। उससे बच्चे आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं और एक दूसरे को जान पहचान रहे हैं। मैं अपने स्टूडेंट्स को जब देखता हूँ, जो हमारे साथ 44 लोग हैं, उनमें जो 38-39 स्टूडेंट्स हैं, मैं जब उनको देख रहा हूँ, उनकी बहुत सारे दूसरे इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट्स की दोस्ती हो गई है और उनसे उनका मिलना हो गया और उनसे उन्होंने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं और सिखाई हैं। इस जर्नी के दौरान हमने बहुत सारी हिस्टोरिकल प्लेसेस देखी जो हम और हमारे स्टूडेंट्स शायद अदरवाइज़ कभी उनको मौका नहीं मिलता। मुझे 18 साल हो गए हैं बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी में काम करते हुए, बट मैंने आज तक ऐसी अपॉर्चुनिटी अवेल नहीं कर पाया। आज ये बड़ी हमारी खुशकिस्मती है कि हम लोग इस टूर का हिस्सा बने और हमने पार्लियामेंट हाउस, राष्ट्रपति भवन देखा, उसके बाद गांधी जी के आश्रम का हमने विज़िट किया, और उसके बाद हम डॉकयार्ड्स पर गए, हम नेवल बेसिस पर गए, मुंबई में भी गए, यहाँ पर भी गए, जो हम सिर्फ सपने में सोच सकते थे। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त एक्सपीरियंस है। दूसरी चीज़ ये होती है, इस टूर का एक एम ये भी था कि बच्चों के अंदर थोड़ा ये कैपेसिटी पैदा करना कि जो ये ट्रबलिंग मोमेंट्स होते हैं सफ़र के दौरान, ट्रबलिंग मोमेंट्स तो आएंगे, उसके बगैर इंसान पॉसिबल नहीं है, क्योंकि दुनिया में जहाँ फूल है कांटे तो है ही। तो एक ये भी था कि बच्चों को ये सिखाया जाए कि भाई किस तरह से ट्रबलिंग मोमेंट्स को हैंडल करते हैं। जब हमारे सामने मुश्किलें आती हैं, हम मेंटोर्स हैं या हमारे जो ऑर्गेनाइजिंग टीम है, जब वो बड़ी कामनेस से और बड़े अच्छे तरीके से वो उन सिचुएशंस को हैंडल करते हैं, तो ये भी एक मैसेज बच्चों को, एक साइलेंट मैसेज जाता है कि हमें किस तरह से मतलब ट्रबलिंग मोमेंट्स पर अपना कामनेस बरकरार रखना चाहिए और हमें सिचुएशंस को हैंडल करने की कोशिश करनी चाहिए।
तीसरी चीज़ यह है कि हमने इस टूर का एक एम ये भी था कि बच्चे बहुत यहाँ जहाँ जहाँ जाएंगे वहाँ का कल्चर लर्न करें, वहाँ के लोगों का रहन सहन देखें। जैसे अगर आप हमारे प्रोजेक्ट्स को देखोगे ना, जो इस टूर पर ना सब बच्चों ने एक प्रोजेक्ट भी पूरा करना है, तो अगर आप उन प्रोजेक्ट्स को देखोगे तो वो बड़ा वाइड रेंज कवर करते हैं। तो उन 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 प्रोजेक्ट्स में का भी मकसद ये है कि बच्चे जो हैं डिफरेंट डिफरेंट जगहों के, उनका रहन सहन लोगों का, उनका मान लीजिए बिल्डिंग्स, उनका आर्किटेक्चर देखें, अगर कहीं पर कोई डिफरेंट फूड कल्चर है उसको लर्न करें। तो इस तरह की सारी चीज़ें जो हैं टूर का हिस्सा हैं। एंड बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी आवर स्टूडेंट्स आर डूइंग वेल। मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूं कश्मीर वैली कॉलेज से, मेरी ड्यूटी है अनंतनाग में। देखिए, ये फॉर द फर्स्ट टाइम उन्होंने ऐसा इनिशिएटिव लिया है कॉलेज ऑन व्हील्स। ये बाकी लोग हैरान हो जाएंगे, वी आर मोर देन 750 स्टूडेंट्स एंड सम 100 क्रू मेंबर्स मेंटर्स विद द टूर। लीडरशिप क्वालिटीज़ अगर डेवलप करनी होगी ना किसी बच्चे में, तो इन टूरों पे ले जाना चाहिए। फॉर द फर्स्ट टाइम जो नेवी का शिप देखना, शिप वाले भी नहीं जो नेवी में काम करते हैं उनका भी नसीब नहीं होता है कि सबमरीन देखना, शिप देखना, अंदर की टेक्नोलॉजी देखना। इन बच्चों ने ऐसा एक्सपीरियंस किया है, दे कांट गेट इट इन द ओवर लाइफ टाइम। और वो सुख के साथ कहूँगा कि अगर मैं नेवी के साथ नहीं होता, आई एम असिस्टेंट प्रोफेसर फ्रॉम लास्ट 10 ईयर्स, अगर मैं नेवी के साथ नहीं होता मुझे ऐसा मौका कभी नहीं मिलता। लीडरशिप क्वालिटीज़, प्रॉब्लम सॉल्विंग क्वालिटीज़, सब क्वालिटीज़ डेवलप हो गई बच्चों में, और इस छोटी एज में मुझे लगता है कि वी विल प्रोड्यूस ग्रेट लीडर्स लाइक मोदी जी हु इज़ लीडिंग द कंट्री फ्रॉम द फ्रंट। We are aligned to the aim of this nation to be self-sustained, independent for an entire nation. I request Dean Academic Affairs, University of Srinagar, to say something. नमस्कार, मेरा नाम मुस्कान ठाकुर है और मैं यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू से हूँ। हाँ, यहाँ पे जो ये कॉलेज ऑन व्हील्स प्रोग्राम है उसके अंडर हमें 102 प्रोजेक्ट्स दिए गए हैं 780 लड़कियों को, और हमें जो है हमारी टीम को जो प्रोजेक्ट मिला है दैट इज़ देयर एन अर्बन एंड रूरल डिवाइड इन इंडिया। उस प्रोजेक्ट के दौरान हमने क्या किया, हमने बहुत सारे इंटरव्यूज़ लिए, अलग अलग स्टेट्स में हमें लेके जाया गया। सबसे पहले तो हम दिल्ली गए, दिल्ली में पार्लियामेंट हाउस और प्रेसिडेंट हाउस देख के दिल में जो गूज़बम्स जैसा हम फील किया वो तो अलग ही लेवल का था। और साथ में अपनी ज़िंदगी को लेके मुझे क्लैरिटी मिली कि मुझे लाइफ में क्या करना है। बाकी जब हम गुजरात, मुंबई ये सारी जगह पे गए, वहाँ पे साबरमती आश्रम मिले, वहाँ पे हमने क्या किया कि वहाँ पे बहुत सारे से इंटरव्यू लिया, वॉलंटियर्स से बात करा, वहाँ पे बात करके अलग ही पीसफुल फील हुआ है। वहाँ की जो धरती है गुजरात की, वहाँ के जो लोग हैं बहुत ही मीठे लोग हैं, बहुत ही अच्छे लोग हैं, उन लोगों से मिलके बहुत ही अपनापन महसूस हुआ। और इस पूरे ट्रिप के दौरान मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे कि ये ट्रिप का मकसद मेरी ज़िंदगी को बदलना था, कुछ ना कुछ ज़रूर सीखा है। जैसे कि लोग इतने अच्छे हैं, मुंबई में हम गए वहाँ का खाना, कल्चर, लोग, वाइब अलग ही लेवल की होती है। और यहाँ पे अब हम गोवा में हैं, गोवा में भी लोग बहुत अच्छे हैं, स्माइल करते हैं, मतलब कि अपनापन है, जो वननेस है मैं देख रही हूँ। हर स्टेट में हम जाते हैं, सबको सबके अंदर एक वननेस है, एक हार्मनी है। सो आई गेस वो अच्छी फीलिंग, वो दैट इज़ व्हाट आई विल टेक विद मी थ्रू दिस जर्नी। गीतिका है और हम जम्मू कश्मीर से क्लस्टर यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू के बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं। हम लोगों की जर्नी स्टार्ट हुई थी 19 से और हम इंडिया के डिफरेंट स्टेट से होते हुए यहाँ आज गोवा में पहुँचे हैं। ये जर्नी हमारे लिए बहुत अमेजिंग थी, बहुत लर्निंग थी, हमने बहुत कुछ सीखा इससे। सबसे पहले जो हमने सीखा एक बच्चियों के लिए कि हम अपने माँ बाप से इतनी दिन दूर कैसे रह सकते हैं, वो सीखा। और दूसरा हमने सीखा एडजस्टमेंट, एक ट्रेड में रहते हुए हमने कैसे एडजस्ट किया वो सीखा। स्वामी विवेकानंद की भी जो उनकी अपनी लाइफ की ऑटोबायोग्राफी है उसमें भी उन्होंने लिखा है कि एक ट्रेन जर्नी जो है वो आपकी पूरी लाइफ को चेंज कर सकती है। तो उसी को हमने मद्देनज़र रखते हुए अपनी लाइफ को चेंज करते हुए हमने बहुत कुछ सीखा।
कि हमारे अपने नेवी के बारे में, हमारी इंडियन नेवी और हमारी इंडियन एयरफोर्स कैसे काम करती है, कैसे हमें सुरक्षित रखती है, हमने वो सब सीखा। और बाकी हमने कुछ साइट्स डिस्कवर की, डिस्कवर तो नहीं बोलेंगे, हमने उनको जाकर उनके बारे में पढ़ा, हमें बहुत अच्छा लगा। हाँ, हम ये ज़रूर कहेंगे कि हमारा जम्मू कश्मीर हमें बहुत प्यारा है, सबसे प्यारा है, बट जो हमने भारत की बाकी सारी स्टेट्स देखी, सब में अलग यूनिकनेस थी, सबको सबकी अपनी एक क्वालिटी थी। दिल्ली में जहाँ हमें थोड़ा सा बुरा लगा, वहाँ पॉल्यूशन इतना था, बट बाकी चीज़ें हमें इतनी अमेजिंग लगी, वहाँ के लोग, वहाँ की जो उन्होंने, अब जैसे पहले भी लोगों ने बताया कि वहाँ के लोग बहुत ही आपको अडाप्टिव मिले। बाकी जहाँ पर भी हम गए हमें बहुत ही अच्छा लगा, जैसे गुजरात में हमें इंफ्रास्ट्रक्चर इतना प्यारा लगा, अहमदाबाद का साबरमती आश्रम गए हम, वहाँ पे हमें गांधी जी के बारे में इतना कुछ सीखने को मिला, इतना कुछ सीखने को मिला कि वो कैसे रहते थे, खाते कैसे थे, उनका रहन सहन कैसा था। उसके बाद जब हम मुंबई गए, वहाँ पर हमने जब नेवल शिप डॉकयार्ड गए, वहाँ पर हमारी नेवीज की जो शिप है वो कैसी साफ सफाई होती है, वो सब देखकर लगा कि वाओ, इतने सारे लोग, इतनी यूनिकनेस, इतनी डाइवर्सिटी के साथ वो एक जगह आकर कैसे काम कर रहे हैं। वो क्योंकि आप जानते हो कि जम्मू कश्मीर भी बहुत डाइवर्स है, एक रीजन नहीं है जम्मू कश्मीर का, तो वहाँ हर एक रीजन से जितने लोग यहाँ इकट्ठे हुए हैं और फिर एक पूरी इंडिया के रीजन को देख रहे हैं, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी हमारे लिए, और बहुत कुछ एक्सपीरियंस किया हमने। हमारी बस यही रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से कि ऐसे प्रोग्राम्स लेकर आते रहें। हम एक मैसेज और देना चाहेंगे, हम जहाँ पर भी जा रहे हैं, हम जिससे भी इंटरेक्ट कर रहे हैं लोकल लोगों से, तो हमें एक चीज़ बहुत ज़्यादा पूछी जा रही है, जब हम पूछते कि हम आपके यहाँ आए हैं तो क्या आप कभी जम्मू कश्मीर आए हो, तो बहुत सारे लोग ये बोलते कि हम वैष्णो देवी आए हैं, बस वहीं से वापस, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। और ये पूछा और कुछ, मतलब बहुत 90 में से हम बोलेंगे सिर्फ एक लोग ऐसे मिले जो हम वहाँ, हमारे वहाँ आए हैं, कुछ बाकी सबके मन में ये डाउट है कि क्या कश्मीर, जम्मू कश्मीर सेफ है या नहीं है। तो सबसे पहले मैं ये बोलूँगी, वो बिल्कुल सेफ है। जब से मोदी जी आए हैं, मोदी जी ने हमें ये भी मौका दिया है और मोदी जी ने वहाँ से भी टेररिज्म को बिल्कुल ख़त्म किया है। थोड़ी बहुत नोकझोंक होती रहती है क्योंकि वो लातों के भूत है, वो बातों से नहीं मानते हैं। तो हम ये बोलेंगे कि आप आओ, जम्मू कश्मीर बहुत सुंदर है, बहुत कुछ एक्सप्लोर करने को है, वहाँ नेचुरल ब्यूटी बहुत ज़्यादा है, आप लोग वहाँ आओ और देखो क्या है, कितने ज़्यादा। हम जम्मू को मंदिरों का शहर बोलते हैं, हम वो धरती का स्वर्ग है, तो जब तक आप स्वर्ग में आओगे नहीं, आप दूर से कैसे बातें बनाओगे कि वहाँ क्या क्या है। आप आओ, देखो और फिर बातें करो कि वो कैसा है, कैसा नहीं है।